साथियों को डॉक्टर एकांत का नमस्कार। मैं आज आपके साथ एक बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस शेयर करूंगा। जिन लोगों को अक्सर कफ कोल्ड की शिकायत रहती है और या एलर्जिक डिसऑर्डर होता है या ब्रांकियल एस्थमा या या कोई तकलीफ है इस तरह की जो रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर से कंसर्न है, ऐसे केस में आपको कुछ पॉइंट्स मैं आपको एक्यूप्रेशर पॉइंट बताऊंगा जिनसे आपको बहुत लाभ मिलने वाला है। एक पॉइंट है हमारा, ये ठीक नाक का जो सेप्टम होता है इसके ठीक नीचे, इसको बोलते हैं DU26 पॉइंट है। ये पर सेकंड के हिसाब से इसको हमें दबाना होता है 15 to 20 टाइम्स पर सेकंड। ये एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट होता है जहाँ ये नाक का जो एंड एक्सटर्नल पार्ट जो होता है, जिसको नेसोलेबियल ग्रूव जिसको बोलते हैं, इस वाले पार्ट को, यहाँ हल्का से गड्ढा है। ये जो एंड जहाँ पे यहाँ हल्का से गड्ढा है, इसको भी लगभग 20 टाइम्स दबाना होता है। इस पॉइंट का नाम है LI20। ये पर सेकंड, एक सेकंड के लिए इसको दबाना होता है। पॉइंट नंबर 2। पॉइंट नंबर 3 REN22 बहुत अच्छा पॉइंट है रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर के लिए, अस्थमा के लिए या कफ कोल्ड के लिए। जो स्टर्नम बोन है हमारी, ये जहाँ ये ग्रूव जो बना हुआ है, ये वाला पार्ट जो है, ये वाला, ये सेंटर ऑफ सुप्रा स्टर्नल फोसा, ये वाला पार्ट जो होता है, इसको दबाने से लगातार रिलैक्स में रखते हैं इस पार्ट को, तब इसको दबाते हैं 20 टाइम्स सेकंड्स के हिसाब से। ये REN22 पॉइंट का नाम है। एक दोनों निपल्स के ठीक बीच में जो चेस्ट बोन होती है, स्टर्नम जो होता है, इस भाग को हम यहाँ से इसको ऐसे लगातार इससे दबाते हैं और पर सेकंड के हिसाब से 1 सेकंड तो दबाया, छोड़ा, फिर दबाया, फिर छोड़ा, 15 to 20 टाइम्स। ये बहुत अच्छा इसी लाभकारी पॉइंट है। और इसके बाद जहाँ निपल्स से थोड़ा सा ऊपर 1-2 बिंदु होते हैं, इन बिंदुओं को भी दबाने से काफ़ी लाभ मिलता है। ये पॉइंट्स हैं। एक जो हमारा जो कॉलर बोन होता है, कॉलर बोन के ठीक जहाँ बोन एंड होती है नीचे की तरफ की ट्रायंगुलर शेप स्ट्रक्चर होती है, इस बिंदु को भी दबाने से एस्थमा में, ब्रोंकियल डिसऑर्डर या आपका कफ कोल्ड में ये काफ़ी फ़ायदा होता है, ये वाला। और एक और पॉइंट है, बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, DU20, जो लगभग हर डिसऑर्डर में, हर तकलीफ में जिसको एक्यूप्रेशर में दबाया जाता है। जहाँ कान है, हमारे कान से ऊपर हम इमेजनरी लाइनें खींचें, यहाँ से इमेजनरी लाइन, और यहाँ से ठीक पीछे जाए तो जो पॉइंट जो मिलता है, जंक्शन जो होता है, इस पॉइंट को भी 15 to 20 टाइम्स पर सेकंड के अंतर पे दबाएं और इसको दो बार रिपीट कर लें इसको, और दिन में 2 से 3 बार इसको दबाएं। 20-20 सेकंड के पॉइंट्स हैं ये आपका। तो इन पॉइंट्स को दबाने से काफ़ी लाभ मिलता है। आप करके देखें। यदि आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच। डॉक्टर एकांत के साथ